वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ब्लास्ट टेक्निकल। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं कि कैसे जियो मोबाइल फ़ोन का बैटरी पिन कनेक्टर बदलें। फ्रेंड्स, आप मेरे परिवार के समान हैं। अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट करके बताएं कि यह वीडियो आपको कैसे लगा। वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें, क्योंकि फ्रेंड्स आपके एक लाइक और कमेंट से हमें बहुत सारा ऊर्जा मिलती है और मैं आपके लिए इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो बनाता रहूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस फटाफट के अंदाज में।